अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ये मेरे पास है सैमसंग का ग्रैंड प्राइम प्लस G532 मॉडल है। इसका चार्जिंग का मसला था, तो चार्जिंग बेस इसकी रिप्लेस करते हैं। तो देखिए, वीडियो को स्किप ना कीजिए कि ताकि आपको पूरी समझ आ सके। अगर स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी। ये देखें, कावी की मदद से आपने बेस को सोल्ड कर लेना। पहले इसके सारे पॉइंट सोल्ड कर लेना है। सोल्ड करने के बाद आपने इसका बोर्ड में लगा देना है। वो भी कावी की मदद से लगानी है, हीट गन के ज़रिए नहीं लगानी है, ताकि बेस ख़राब ना हो सके। अगर हीट गन से लगाएंगे तो बेस जल जाएगी, ख़राब हो जाएगी। ये देखें, कावी की मदद से आपने इसे अच्छी तरह से सोल्ड कर देना है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबा दें, ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो बर वक्त मिलती रहे। इस तरह से आपने इसके दोनों साइडों से अच्छी तरह से आपने इसे सोल्ड कर देना है। सोल्ड करने के बाद इसके पॉइंट भी अपने अलग-अलग से सोल्ड करने हैं। एक पॉइंट दूसरे के साथ जुड़े ना, ये एहतियात करनी है। पेस्ट लगा के आपने सोल्ड करने हैं, उससे पॉइंट शॉर्ट नहीं होते हैं। सोल्डर को भी आपने थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल करना है, ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तब भी पॉइंट आपस में जुड़ जाएंगे और उस तरह से ये डाटा केबल नहीं पकड़ पाएगा फिर। तो एहतियात से लगा देने हैं, जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ। देखिए, ये माइनस पॉइंट और पॉजिटिव पॉइंट, उसको आपने डबल सोल्ड करना है। ये दो चार्जिंग पॉइंट होते हैं, ये अच्छी तरह से सोल्ड कर लेना है। जिस तरह से मैंने इसे सोल्ड किया है, आपने भी इसी तरह से सोल्ड कर लेना है इसे। काविये की मदद से करना है, हीटर से नहीं करना है आपने। अच्छी तरह से जब ये सोल्ड हो जाए तब आपने इसे चेक करना है। अभी देखें, ये सोल्ड हो चुकी है। इसके साइडें अच्छी तरह से मजबूत कर रहे हैं। साइडें मजबूत करने के बाद आप इसके पॉइंट चेक कर लें कि सभी पॉइंट इसके अच्छी तरह से लगे हैं या नहीं। कोई पॉइंट आपस में जुड़ा हुआ ना हो, क्योंकि जुड़ा हुआ होगा तो ये शॉर्टेज हो जाएगा। अच्छी तरह से ये चेक कर लें। अब हो गया, अब इसे लगा दें। बोर्ड को लगा दिया, अब इसे चार्ज लगा के चेक करते हैं। तो इस तरह से आपने इसका बेस को लगाना है। ये देखें, इस तरह चेक कर लें पॉइंट, ये ओके आ रहे हैं। पॉइंट इसके ओके आ रहे हैं। आप इसे फिट कर दें। मैं फिट कर रहा हूँ, आपने इसे ऐसे ही फिट करना है। देखें, अब चार्ज लगा रहा हूँ, स्क्रीन पे देखें, ये देखें शो हो गया। अब तक के लिए इतना ही। बने रहिए अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।